जैसे कि अब इसको नीचे से यहाँ से इसको ऑन करा, इसकी लाइट ब्लिंक सुननी शुरू हो गई। रिमोट के अंदर में यहाँ पे 3 चैनल्स हैं, ABC 3 चैनल, तीनों में से ए में रखें, रिमोट को ऑन करें, थ्रोटल को ऊपर करें लेफ्ट साइड वाले को, लाइट ब्लिंक होनी फास्ट शुरू हो गई। अब इसको नीचे करें, लाइट ब्लिंक रुक गई। अब ये दोनों एक दूसरे से कनेक्ट कर चुके हैं। ये देखिए, जैसे अब मैं इसको बढ़ाऊँगा